हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए चटपटी मसालेदार क्रिस्पी और एकदम से करारी पूड़ियाँ। तो ये आलू की पूड़ी है। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। देख लेते हैं हमने इसके लिए क्या क्या इंग्रेडिएंट लिए हैं। तो इसके लिए हमने लिया है आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर लिया है। और लिए हैं हमने यहाँ पे और मसाले, जिसमें हमने लिया है अजवाइन, ये आधा चम्मच ली है, और हींग ली है 2 पिंच, और यहाँ पे हरा धनिया लिया है बारीक कटा हुआ 1 टेबल स्पून, और यहाँ पर ऑयल लिया है रिफाइंड ऑयल 1 टेबल स्पून, और आधा चम्मच लिया है यहाँ पे हमने जीरा। और इसके अलावा इसमें ऐड करेंगे और बहुत सारी चीज़ें। तो यहाँ पे और लिया है आलू। तो यहाँ पे मैंने उबले हुए 3 आलू लिए हैं। और अब आलूओं को हम ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे, यानी कि कद्दूकस से हम इनको कद्दूकस कर लेंगे आलूओं को। तो यहाँ पे महीन बारीक वाला जो कद्दूकस है उससे कद्दूकस करेंगे, ताकि हमारे आलू एकदम से महीन बारीक जो है कद्दूकस हो जाएं, इसमें गुठलियाँ ना रहें। इसलिए हम बारीक वाले कद्दूकस से कद्दूकस करेंगे। देखिए इस तरह से, इसी तरह से हम सारे आलू कद्दूकस कर लेंगे। तो आलूओं को हमने कद्दूकस कर लिया है। ये देखिए एकदम से बारीक कद्दूकस किया है। अब यहाँ पे हमने लिया है आटा। तो ये मैंने 2.5 कप आटा लिया है, और इसमें बीच में जगह करके हम इसमें ऑयल डालेंगे। तो यहाँ पे मैं 3 चम्मच ऑयल इसमें ऐड करूँगी। आप कोई भी कुकिंग ऑयल इसमें ऐड कर सकते हैं, घी भी ऐड कर सकते हैं आप चाहें तो। और इसमें डालेंगे हम अजवाइन। अजवाइन को हम हाथ से थोड़ा सा क्रश कर लेंगे, तोड़ लेंगे, उसके बाद इसमें ऐड करेंगे। और डालेंगे धनिया पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर, जीरा, हल्दी पाउडर और नमक, हींग और धनिया बारीक कटा हुआ। और इसमें ऐड कर देंगे आलू। तो ये सब सारे मसाले डालकर इसमें हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से। और उसके बाद पानी से डालकर थोड़ा सा आटा, इसका टाइट डो बनाकर तैयार करेंगे, यानी टाइट आटा गूँथ कर तैयार करेंगे। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। आप अपनी मर्जी के अनुसार, अपनी इच्छा अनुसार नमक और मसाले ज़्यादा भी डाल सकते हैं इसमें। आपको अगर ज़्यादा तीखा पसंद है तो आप ज़्यादा मसाले पसंद है तो आप ज़्यादा मसाले भी डाल सकते हैं। और इन सारे मसालों को हमने आटे में अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें पानी डालकर इसका टाइट आटा गूँथ कर तैयार कर लेंगे, जिससे हमारी पूरियाँ बहुत अच्छी बनकर तैयार होती हैं। इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालकर इसका अच्छे से आटा गूँथ कर तैयार कर लेते हैं। तो पानी यहाँ पे मैंने रूम टेम्परेचर पे ही लिया है, नॉर्मल पानी। तो ये देखिए आटे को मैंने अच्छे से गूँथ लिया है, और एकदम से टाइट आटा गूँथ कर तैयार किया है। अब इसको हम 10 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देंगे। तो गरम कोई भी पतला कपड़ा लें और उसको गीला करके इसके ऊपर रख दें, और उसे ढक कर कवर करके रखें 10 मिनट के लिए, ताकि ये आलू अपना मॉइस्चर छोड़ेगा और आटा थोड़ा सा हल्का अपने आप ही सॉफ्ट हो जाएगा। तो ये देखिए 10 मिनट हो गए हैं, चेक कर लेते हैं। ये देखिए आटा हमारा थोड़ा सा पहले से मुलायम हो गया है। पहले हमने टाइट आटा गूंथ कर तैयार किया है, अभी थोड़ा सा मुलायम हो गया। तो यहाँ पर हम हाथ पर क्या करेंगे, थोड़ा सा ऑयल लेंगे, जिससे कि हमारे हाथ पर ये आटा चिपके नहीं। और इसको थोड़ा सा और मसल लेंगे। तो और अब इसकी हम लोइयाँ बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए मैं इस साइज़ की लोई बना रही हूँ। आप अपने इच्छा अनुसार थोड़ी छोटी या थोड़ी बड़ी भी बना सकते हैं, लेकिन मैं मीडियम साइज़ की लोई बना रही हूँ, जिससे कि पूड़ियाँ ज़्यादा बड़ी ना बने और ना ज़्यादा छोटी बने। ये देखिए मैंने चिकनी लोई बनाकर तैयार कर ली है। अब इसके ऊपर हम थोड़ा सा ऑयल डाल लेंगे, ताकि ये एक दूसरे से चिपके नहीं। और इनको एक साइड में रखकर कपड़े से इसको फिर से कवर कर लेंगे, और एक एक लोई निकाल कर इनको बेलते जाएंगे, तो ताकि ये हमारा आटा है वो सूखे नहीं। तो यहाँ पर मैंने बेलन और चकली पर भी मैं ऑयल लगा लूँगी।
जिससे कि पूड़ियाँ हमारी आराम से बिल्कुल तैयार हो जाएं। तो एक लोई निकाल लेंगे और इसको हम 3 से 4 इंच की ब्याज में बेल लेंगे। तो लोइयों जो भी पूड़ी बेलनी है उसे हम किनारे से बेलेंगे, बीच में से नहीं बेलेंगे, ताकि हमारी ये पूड़ी आराम से फूल जाए। अगर आप पूड़ी को बीच में से बेलते हैं तो पूड़ी हमारी बीच में से पतली हो जाती है और फिर वो फूलती नहीं है। तो इस तरह से हम सारी पूड़ियाँ बेल कर तैयार कर लेंगे। और दूसरी तरफ मैंने कढ़ाई को गर्म कर लिया है। तो मैंने यहाँ पर रिफाइंड ऑयल लिया है। ये देखिए, एक छोटा सा टुकड़ा डाल के देख लेते हैं। तो ये हमारा जो है ऑयल वो अच्छे से गर्म हो गया है। हम इसमें पूड़ी ऐड कर देते हैं, डाल देते हैं कढ़ाई के अंदर और उसको हल्के हाथ से दबाते हुए प्रेस करेंगे ताकि पूड़ी अच्छे से फूल जाए। ये देखिए कितना अच्छा इसका टेक्सचर आया है, कितनी अच्छे से पूड़ी हमारी बनकर तैयार हुई है। ये देखिए कितना अच्छा इसका कलर आया है और एकदम से क्रिस्पी पूड़ी बनकर तैयार हुई है। इसी तरह से हम सारी पूड़ियाँ बनाकर तैयार कर लेंगे। ये देखिए और पूड़ी भी बेल इसी तरह से बेलते जाते हैं और सेकते जाएंगे। आप पूड़ियों को एक साथ बेलकर रखकर और फिर इनको एक एक करके तल सकते हैं और इसी तरह से पूड़ियाँ आपकी बहुत आसानी से बन जाती हैं, एकदम से क्रिस्पी और करारी पूड़ियाँ। तो मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करें और शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि आपको ये पूड़ियाँ कैसी लगी। तो आप भी ज़रूर ट्राई करें इस रेसिपी को। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को, और नई नई रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करती रहूँगी। और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो ये देखिए हमारी करारी पूड़ियाँ बनकर तैयार है। आप इसको आलू की सब्ज़ी और मैंने यहाँ पर मूंगफली की चटनी ली है, इसके साथ ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती हैं। आप उनको छोले के साथ भी खा सकते हैं, पनीर की सब्ज़ी के साथ भी खा सकते हैं और मिक्स वेज के साथ खा सकते हैं और अचार के साथ भी खा सकते हैं। तो फिर मिलूँगी एक नई वीडियो के साथ। जब तक के लिए बाय। थैंक यू फॉर वॉचिंग।